ਜੰਮੂ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਐਨਜੀਓ ਦੀ ਸੰਸਥਾ ਵਿੱਚ ਮਾਨਸਿਕ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਕਮਜ਼ੋਰ 5 ਕੁੜੀਆਂ ਨਾਲ ਬਲਾਤਕਾਰ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਹੈ। ਇਸ ਸੰਸਥਾ ਦੇ ਨਿਰਦੇਸ਼ਕ ਅਤੇ ਚੌਕੀਦਾਰ ਨੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਬਲਾਤਕਾਰ ਦੇ ਦੋਸ਼ ਵਿੱਚ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਮੰਨਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਮਾਨਸਿਕ ਤੌਰ ਤੇ ਅਪਾਹਜ ਲੜਕੀਆਂ ਨਾਲ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਬਲਾਤਕਾਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸੰਸਥਾ ਵਿੱਚ ਕੁੱਲ 15 ਅਜਾਈਆਂ ਲੜਕੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਵਾਰਡਨ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਨੂੰ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇਸ ਕਾਰੇ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਫਿਲਹਾਲ ਪੁਲਿਸ ਮਾਮਲੇ ਦੀ ਜਾਂਚ ਵਿੱਚ ਜੁਟ ਗਈ ਹੈ। कंप्लेन तो कुछ नहीं आई है ऐसे जो, जो बोला है गलत है जो रिपोर्ट आई है गलत आई है ऐसे बच्चे बोल रहे थे इधर हाथ लगाते से हाथ पकड़ते हैं माँ बाप भी पकड़ सकते हैं हाथ बच्चों को अपने को हम रह रहे हैं माँ बाप ही समझ के रहते हैं मानते हैं रिपोर्ट आई होगी मगर आई होगी मानते हैं हम ऊपर वाला जानते हैं जा, डॉक्टर जानते हैं मगर इनका भी चेकअप करवाओ उनका भी करवाओ पता चल जाएगा साफ साफ किसने की देखे एक इन्फॉर्मेशन मिली की छन्नी रामा में जो एक मेंटली रिटार्डेड होम है उसमें कुछ बच्चियों को सेक्चुअली एक्सप्लाइट किया जा रहा है तो इसमें बाबा एक बोर्ड बना डिप्टी कमिश्नर जम्मू ने बनाया जिसमें एडिशनल डीसी जम्मू जो है मेंबर थे एसपी ईस्ट मेंबर रखे गए एक डॉक्टर भी था इसमें और एक जो है साइकेट्रिस्ट भी था और इन्होंने एक अपनी रिपोर्ट दी जिसमें ये पता चला कि पांच लड़कियों को जो 45 फाइव तो टोटल मेंटली रिटार्डेड बच्चे थे उनमें से पांच लड़कियों को सेक्चुअली जो है एक्सप्लाइट किया जा रहा था तो हमने मामला दर्ज कर रखा है और इन्वेस्टिगेशन जो चल रही है दोनों जो चौकीदार और मैनेजर हैं दोनों हम पुलिस के पास हाजिर हैं और इन्वेस्टिगेशन चल रही है और जो भी इसमें दोषी पाया जाएगा उसके साथ सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी कुछ समय पहले एक सामाजिक कार्यकर्ता ने हमें एक संदेह जाहिर किया था और एक कम्प्लेन हमें की थी कि इस जो होम है मी रिटार्डेड बच्चों का इसमें कुछ अनियमितताएं जो है देखी जा रही हैं और उसके बिना पर एक कमेटी बनाई गई एडिशनल डीसी एडीएम जो जम्मू के हैं इनकी सदारत में एक कमेटी uh, कॉन्स्टिट्यूट की गई और साथ ही साथ इसमें जो है गायनाकोलॉजिस्ट और जो साइकेट्रिस्ट हैं उनकी जो हेल्प ली गई और डिटेल इसका जो है इन्वेस्टिगेशन किया गया उस कंप्लेंट की और कंप्लेंट uh, की इन्वेस्टिगेशन में होम uh, में कई अनियमितताएं देखी गई और साथ ही साथ में uh, यह भी पाया गया कि कुछ बच्चियों के साथ में सेक्सुअल हेरासमेंट पॉसिबली किया गया है क्योंकि उसमें uh, जो है जो रिपोर्ट्स आई हैं उसमें इस तरह की बातें हैं तो उसको देखते हुए ये रिपोर्ट जो है पुलिस को कार्रवाई के लिए भेजी गई और अकॉर्डिंगली पुलिस ने उसमें एफआईआर दर्ज करके और ए, उसमें दो लोगों को गिरफ्तार किया है बाकी इन्वेस्टिगेशन अभी चल रही है खबर देत दुनिया विच आओ साडे नाल कदी भी टिकितो भी जुड़ो आपा मिलंगे फेसबुक ते असि दिखांगे यूट्यूब ते करो ट्विटर ते खबर जुड़े रहो दिन रात